चेक कर सकते हो भाई, एक नंबर व्यू भाई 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 है देखो। तो गाइस एक तीनों से निकलते हुए साउंड चेक करो गाइस, क्या क्रेजी साउंड है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम क्रेजी बॉय अखिल। तो गाइस तुम्हारा भाई को नई वीडियो के साथ आ चुका है। और गाइस सॉरी, पहले तो मैं काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं हो पा रहा था गाइस, कुछ प्रॉब्लम आ रखी थी, तो इसी चक्कर में तुम्हारा भाई ना वीडियो भी बना भी पा रहा था ना कि कुछ कर पा रहा था। तो थोड़ी सी होती है प्रॉब्लम, जो पर्सनल प्रॉब्लम है, तो उसी कारण थी, थोड़ी से लेट चेट चल रहे थे। तो गाइस अभी हम लोग चल रहे हैं MBS मॉल, वहाँ पे देखते हैं कौन कौन से राइडर और कैसी कैसी बाइकें आई हुई हैं। तो मज़ा आने वाला, आज संडे की मॉर्निंग है, एक नंबर ब्लॉग रहने वाला है, खूब मज़े करेंगे। और तो भाई तुम्हारा भाई फटाफट चलता है, देखता है कि कैसे माहौल बने पड़े भाई राइडरों का, क्या हो रहा है क्या नहीं। भाई मेरे को काफ़ी टाइम हो गया, तो अपडेट मेरे को कुछ भी नहीं है कि वहाँ पे क्या चल रहा है क्या नहीं। तो गाइस ब्लॉग में बने रहना और फुल एंजॉयमेंट करना, एंड तक ज़रूर देखना वीडियो को। तो गाइस फटाफट तुम्हारा भाई तो खींचों खींच में चल ही रहा है, मॉर्निंग का टाइम है, जाम मिलता नहीं है ज़्यादा। तो गाइस तुम देख सकते हो आगे चल रही है एक बाइक और इसमें लगा हुआ है SC प्रोजेक्ट लगा है। ऐसे लगा है भाई, लाउड तो बहुत अलग ही साउंड कर रही है ये। गाइस ये R15 V3 गाइस, अलग ही एक बाइक का अलग थोड़ा है, आवाज़ ही एक साउंड अलग सी आ रही है, बहुत ज़्यादा ही तगड़ी। तो तुम्हारा भाई फिर से एक बार खैचा लगाया, आराम से खींचने निकले। ओहो भाई 390 है, ये टाइगर है, टाइगर। तो गाइस तुम्हारा भाई MBS पहुंच भी गया, देख लो, बातें करते करते पहुंच भी गए। गाइस क्राउड तो बहुत तगड़ी है, ओहो क्या कार आई हुई है। ओहो भाई गाइस देख सकते हो भाई, एक से एक कारें आई हुई हैं, और भाई बाइकें तो पूछो मत। तो गाइस चेक कर सकते हो भाई, क्या ही कार लग रही है यार, एक नंबर फुल्ली रेसिंग कार बना रखी है। गाइस देखो यार, तो भाई चेक कर सकते हो आप, क्राउड एक नंबर, और भाई BMW की कार, और ये देखो तो गाइस बाइक देखो, 3000 अपाची की 310, हाँ 310 न्यू वाली। गाइस एक से एक बाइक है, एक से भाई देख रहे हो, हायाबुसा आ गया, KTM तो गाइस 900 हो गए।
स्ट्रीट भाई चेक करो रैम अगेन भूसा गाइस कुछ अलग ही रोड़ा है गाइस। क्राउड एक नंबर का वो है यहाँ पे भाई, बाइक एक से एक है खड़ी बहुत सारी, ये देख सकते हो। तो गाइस यहाँ पे स्टंट चल रहा है। ये तो लग रहा है मैं मौत के कुएं में आ गया। बैलेंसिंग देखो भाई की क्या बैलेंस। चेक कर सकते हो मैंने सर्कल बना दिया पूरे बाइक से, धुआं ही धुआं। तो गाइस 2 10R चेक करो। ओहो क्या प्यारी लग रही है। तो गाइस देख चेक कर सकते हो भाई, एक नंबर ग्रुप भाई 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 तो गाइस तुम्हारा भाई अभी MBS मॉल से सीधा द बाइकर वर्ल्ड पे आ चुका है। और गाइस यहाँ पे बाइकों का काफिला, सुपर बाइकों का भाई मत पूछो, ये देख सकते हो गाइस एक से एक बाइकें हैं। और गाइस बाइकों का लाइनअप चेक करो भाई, ऐसी नहीं है कि इसमें एक दो मेरे को छोटी बाइकें दिख रही है ना, तो खाली सुपर बाइकें हैं। इधर रॉयल एनफील्ड की वगैरह वगैरह, ड्यूक, KTM, बहुत सारी बाइकें हैं खड़ी हैं, उधर और खड़ी हैं, उधर बहुत सारी उस साइड भी खड़ी है। और गाइस ये चेक करो, पहले आपको मैं स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से G900 से। तो गाइस चेक कर सकते हो G900 कितनी तगड़ी लग रही है। और गाइस इसकी देखो एक प्रॉब्लम जो लाइट की होती है, देखो उसके चक्कर में वो लगवाया हुआ लाइट से फोकस के लिए। और गाइस एक नंबर, और एग्जॉस्ट भी लगा हुआ है फुल सिस्टम गाइस, एक नंबर। और उसके बाद G900 एक और खड़ी है गाइस, चेक कर सकते हो, ये भी कितनी प्यारी लग रही है देखने में। भाई सुपर बाइक सारी प्यारी लगती है मेरे को, कोई भी हो सारी दिल में भाई बहुत अच्छी लगती है। और गाइस ये ब्रांड न्यू लग रही है G900, सबके अंदर सेम एग्जॉस्ट है, इसके अंदर एग्जॉस्ट नहीं लगा। और ये भी देख सकते हो G900 अगेन गाइस, ये भी बहुत प्यारी लग रही है। और गाइस ये भी G900 बहुत तगड़ी लग रही है, देख रहे हो एक नंबर, ये भी ब्रांड न्यू लग रही है। एक और अलग से G900 खड़ी है और यूसी मोरा के एग्जॉस्ट लगे हैं इसमें। और गाइस फिर आते हैं हायाबुसा, क्या प्यारी लग रही है हायाबुसा गाइस, कलर चेक करो एक नंबर। और स्टॉक लगा हुआ है एग्जॉस्ट, तो गाइस साउंड तो होगी नहीं पर
गाइस एक नंबर लुक और कलर चीज चेक कर सकते हो इसकी। आपको मैं मीटर दिखाता हूँ गाइस, एक नंबर यार। और गाइस फिर प्लस में आते हैं साथ में हायाबुसा। गाइस इसके अंदर तो इतने चीज डले पड़े हैं, बताते बताते इंसान थक जाए, पर कमी नहीं है। पूरी फुल्ली कार्बन लोडेड बाइक है, आप चेक कर सकते हो। एक एक पार्ट इसके अंदर कार्बन के हैं और एग्जॉस्ट फुल सिस्टम लगे पड़े हैं। और गाइस बहुत मतलब कहने के लिए इसके अंदर एक एक सामान डिटेल से बताया जाए बहुत ज़्यादा ही है। तो गाइस एक जीनो से निकलते हुए साउंड चेक करो गाइस, क्या क्रेजी साउंड है। BMW S1000 GT और मास्टर गाइस एक नंबर। तो गाइस तुम्हारा भाई फिर से अगेन से चेक कराता है 3 बाइकें। वहाँ पर हायाबुसा तक आपको चेक करा दी थी, मैंने बताया था उसमें बहुत सी सामान है। तो अब मैं आया हूँ, 3 बाइकें खड़ी हैं, 10R, दो 6R खड़ी है। तो गाइस दोनों 6R बहुत प्यारी लग रही है। इसके अंदर भी कार्बन के बहुत सारे पार्ट डले पड़े हैं, जैसे देख सकते हो आप कि कई सारे चीज़ें हैं। और गाइस आप बताओ इसमें से कौन सी बाइक है बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। मेरे को तो पता है 10R की सब लोग करेंगे, पर मैंने कंपेयर किया है 6R में। आप इन दोनों 6R में से बताओ कौन सी बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। इसके अंदर कई सारे पार्ट्स अलग से लगे पड़े हैं जो आफ्टर मार्केट होते हैं, और वो भी जेन्युइन और एक नंबर कार्बन के पार्ट वगैरह वगैरह। और गाइस इसमें भी बहुत चीज़ें लगी पड़ी हैं, पर इसमें बहुत कम है। तो गाइस बताओ कौन सी बाइक दोनों में से बहुत बढ़िया लग रही है। और गाइस देख सकते हो 10R है, क्या कलर है गाड़ी की। गाइस ग्रीन कलर देखते ही ना पैरेट एक, और गाइस स्टिक देख सकते हो। और गाइस एग्जॉस्ट देखो एक नंबर भाई, बहुत लाउड होगी पक्का 100%, क्योंकि आवाज़ मैंने सुनी नहीं है, पर बहुत तगड़ी। और टायरें देख रहे हो गाइस, एक नंबर, एक लेंथ टायरों की गाइस, कुछ अलग ही चीज़ है गाइस। और ये मोटो किंग की बाइकें हैं, तो गाइस सामान तो होना चाहिए इसके अंदर भर भर के। तो गाइस देख सकते हो लाइन अप। तो अब आगे चलते हैं और आपको आगे चेक कराते हैं कि एक से एक बाइक है। और चेक करो एक नंबर साउंड। तो गाइस तुम्हारा भाई अभी द बाइकर बंड से निकल रहा है, यहाँ से चल रहे हैं अब घर के लिए। सारे राइडर जा चुके हैं, काफ़ी खाली हो चुका है यहाँ पे। और अब चलते हैं, भाई की बाइक पीछे खड़ी है अपने। तो गाइस देखो मौसम, तो गाइस तुम्हारा भाई अभी द बाइकर वर्ल्ड से निकल चुका है और हम लोग जा रहे हैं घर के लिए। और आगे चल रहे हैं अमन भाई, पीछे एक और भाई अपने हैं, और इनके पास अपनी 125 RC भाई नए दोस्त बने हैं, और इनकी अपाची 160 गाइस पावरफुल गाड़ी है सारी। KTM की तो आप जानते ही हो, बहुत तगड़ी है। हाँ गाइस फुल इंजॉयमेंट करते हुए अब निकल रहे हैं यहाँ से। गाइस आज आपको कई सारी बाइक को साउंड सुने और आपने लाइव देखा होगा बहुत चीज़ें। साउंड तो भाई पूछो मत, एक से अल्टीमेट थे। और भाई कहीं काफ़ी मज़ा ही आया। गाइस आप प्यार करते नहीं हो, बस लाइक सब्सक्राइब कमेंट, वीडियो देखते हो तो सब्सक्राइब भी नहीं करते, कमेंट भी नहीं करते। गाइस कई सारे कमेंट में पे आते भी हैं तो भाई हेटर्स के ही आते हैं, तो हेटर्स तो भाई कुछ नहीं कर सकते हेटर्स का। तो गाइस आगे देखो 3 बाइकें चल रही है भाई, फुल्ली लाउडेड भाई, भगाते हुए पकड़ते हैं इनको भाई। अपने पास भी बच्चा है। अब
अपने पास भी सुपर बाइक का बच्चा है। गाइस सामने चल रही है ट्रैम की सुपर बाइक। गाइस ये बुलेट है। अब बुलेट है भी तो ये टायर इतने पतले कब से आने लग गए बुलेट में पीछे के। गाइस कुछ तो बात है इसमें, चेंजिंग करा हुआ है। आगे का टायर थोड़ा चौड़ा है, पीछे का पतला। तो गाइस तुम्हारा भाई हाइपर राइड करते हुए भगाते हुए पहुंच गया। तो भाई क्रेजी एक नंबर भाई, बहुत मज़ा आया आज के ब्लॉग में। तो गाइस वीडियो को फटाफट पूरी देखना। और लाइव तुम्हारा भाई आया था, बताओ भाई कैसी लगी लाइव में। साउंड तुम्हारे को बहुत तगड़े तगड़े सुनाए आज तो सारी बाइकों के। हायाबूसा जीनोसो, ZX-10R, ZX-6R, बहुत सारी गाड़ियाँ भाई। CBR 650 होंडा की बहुत है, BMW S1000, सबकी भाई साउंड सुनाई, सब चीज़ चेकअप करवा और बताया हूँ कि कुछ डिटेल जितना मेरे को नॉलेज था उतना बताया भाई। और कुछ नॉलेज आपको हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताओ कि भाई क्या चीज़ मैंने मिस करी बताने में। तो गाइस भाई पागल कर दो, हैंग कर दो। और अब तुम्हारा भाई डेली ही ब्लॉग डालेगा, रेगुलर ब्लॉग के लिए करेंगे भाई। कुछ प्रॉब्लम थी तो उस चक्कर में ब्लॉग नहीं कर पाए, तो अब से भाई ब्लॉगिंग स्टार्ट है हमारी। तो गाइस मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके बाय।